दोस्तों नमस्कार। आज का टॉपिक है वायरल फीवर, सर्दी खांसी और माथा में दर्द। अभी मई का महीना है, गर्मी काफ़ी पड़ रहा है, मौसम चेंज हो गया अचानक, बीच में बारिश हुआ था फिर तो उसमें सर्दी खांसी बुखार और वायरल फीवर का भी सीजन है, देखा जाता है। तो इसमें हम क्या करते हैं, डॉक्टर के यहाँ जाते हैं और डॉक्टर हमको क्या ट्रीटमेंट देता है इसी के बारे में बताएंगे। या इस तरह का पेशेंट मेरे पास आता है तो हम क्या ट्रीटमेंट देते हैं यही बताएंगे। चलते हैं अपना टॉपिक की तरफ। वायरल फीवर ये 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए है। किसी दिन बताएंगे फिर दूसरे दिन 18 वर्ष से नीचे का। आज 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए है वायरल फीवर। जैसे माथा में दर्द, सर्दी खांसी बुखार हो रहा है तो क्या करना चाहते हैं। डॉक्टर के यहाँ जाते हैं, डॉक्टर कुछ मलेरिया टाइफाइड निकल टेस्ट लिखते हैं, लेकिन नॉर्मल आता है, उसके बाद वायरल फीवर निकलता है तो उसी को अब एजीथ्रल 250 mg 10 टेबलेट 1/2 फाइबरेक्स प्लस 10 टेबलेट 1/2 लिवोसेट यम 5 टेबलेट 1:1 एट बेड टाइम। रेस्ट कफ सिरप 10 ml सुबह शाम। एसी लॉक 150 mg 10 टेबलेट 1/2। दोस्तों तो आप डॉक्टर के यहाँ आते हैं, डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट देता है। एजीथ्रल 250 mg 10 टेबलेट, एक टेबलेट सुबह नाश्ता के बाद, एक टेबलेट रात में खाना खाने के बाद, दूसरा में फेब्रिस प्लस 10 टेबलेट है सुबह शाम खाने के बाद, और तीसरा में लिवोसेट यम है 5 टेबलेट, एक टेबलेट बेड टाइम हर दिन रात में, और चौथा में आपको रेस्ट कफ सिरप है 10 ml सुबह 10 ml शाम खाने के बाद, और ये सिलोक 150 mg 10 टेबलेट सुबह शाम खाने के बाद। अब इसमें कुछ परहेज है, जैसे सुबह शाम रोटी खाना है, रात में चावल नहीं खाना है। रात में रोटी, सुबह रोटी, दिन में सिर्फ चावल ले सकते हैं, और फ्रिज का पानी उनी नहीं पीना है। हाँ, फ्रिज का कोई भी सामान नहीं खाना है। ये तो हो गया परहेज। अब हो गया आपको साइड इफ़ेक्ट। इसमें साइड इफ़ेक्ट प्राय देखा जाता है, होता नहीं है, 99% नहीं होता है। 1% में मान लिया इसको चक्कर आना, उल्टी आना, दिल मचलाना, या फिर आपको घबराहट होना, इस तरह का होता है तो आप अपना दवाई बंद कर दिए, अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए। दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और अगर इस वीडियो के संबंध में अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।